ओके, देखिए शॉर्ट वॉवल में ए का साउंड क्या होता है? ए ई ए आई ई ओ यू ठीक है, ये शॉर्ट वॉवल है या शॉर्ट साउंड है, ठीक है, वॉवल के। फिर उसके बाद है लॉन्ग वॉवल। अब इन्हीं का लॉन्ग साउंड आएगा, जैसे कि आप ए बोलते हैं तो ये ए का लॉन्ग साउंड क्या होगा? ए, ठीक है। फिर उसके बाद है ई, देन आई, ठीक है। उसके बाद ओ, यू। तो इसमें टाइम आपको ज्यादा लग रहा है, इसलिए इनको इसलिए क्या बोलते हैं हम? लॉन्ग वॉवल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लॉन्ग वॉवल बोलते हैं।